شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آج کا جو ٹاپک ہے جس کو ایچ ڈبلیو جی سی نے ارینج کیا ہے، یہ ٹاپک اس کا تعلق ہمارے دین سے ہے، ہمارے شریعت سے ہے، ہمارے ڈیلی لائف سے ہے. اور اس ٹاپک اور اس کنٹینٹ پر قرآن میں بھی ذکر آیا ہے، احادیث مبارکہ میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ نے اس کا امپورٹنس اور اس کے اوپر فوکس کیا ہے، ڈسکشن کیا ہے. سو یہ میٹر آج کے زمانے میں بہت زیادہ اور امپورٹنٹ ہو گیا، کیونکہ انٹیمیسی اور اسپیشلی جو جائز جو انٹیمیسی ہے سیکشوال انٹیمیسی میں، جو میرائٹل انٹیمیسی، یہ دونوں چیزوں کا تعلق بھی دین سے ہے. ایک ہے میرائٹل انٹیمیسی، یہاں پہ ہمیں سیکھنے کی چیزیں بہت ساری چیزیں ہیں، اور دوسرا ہے جنرل جو ولگیرٹی اور نیوڈیٹی یا سوشل میڈیا کے ذریعے سے ہمارے دل و دماغ کبھی خراب ہو جاتے ہیں، کبھی بھٹک جاتے ہیں، چاہے وہ ہم میریڈ ہوں یا ان میریڈ ہوں. سب لوگوں کے بارے میں پاسبلٹی ہے کہ وہ کچھ غلط طریقہ اپنا لے، یا غلط انفارمیشن کے ذریعے سے، یا غلط بلیفس کے ذریعے سے، یا ہماری جو خواہشات ہیں، ہمارے جو ڈیزائرس ہیں، اس کے رانگ لیڈنگ کی وجہ سے، غلط نظریے کے اعتبار سے. سو بہت سارے آپ کے دماغ میں سوالات ہوں گے، سوالات کو نکال دو ایک بار، اس کو فری آف مائنڈ کرو، زیادہ سوچو مت، فوکس کرو اس کنٹینٹ پر جو میں آپ کو بولنے جا رہا ہوں، کیونکہ کنٹینٹ بہت ہی پرسکرائبڈ ہے، بہت ہی تھوڑا ہے اور بہت امپورٹنٹ ہے. فرسٹ آف آل، سیکنڈ، آپ لوگوں میں سے بہت سارے لوگ ایسے بھی ہوں گے جو یہ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ ٹاپک پر ہمیں ضرورت نہیں ہے، اور میں نے تو ایسی غلطی کبھی کیا نہیں ہے، میں نے تو ایسی غلطی کبھی کروں گی نہیں ہے. بالکل صحیح بات ہے کہ آپ لوگوں کو ڈائریکٹلی یہ کنٹینٹ کی ضرورت میں بھی نہیں ہے، لیکن آپ لوگوں کو اس کنٹینٹ کا نالج اتنا اچھا ہونا ہے، اتنے ویل ورس آپ اس ٹاپک پر ہونا ہے کہ تم ایک ماں کے حیثیت سے اپنے بیٹی کو، ایک ساس کے حیثیت سے اپنے بہو کو، ایک باپ کے حیثیت سے اپنے بیٹے کو، ایک دوست کے حیثیت سے اپنے دوست کو اس کو گائیڈ کر سکو، دوسروں کو گائیڈ کر سکو. سب آپ جیسے نہیں ہوتے، اور ہمیں معلوم ہے کہ ہم کیسے کیسے کوشچنس ہم ریسیو کرتے ہیں. ایون نالجبل جو پیپل ہوتے ہیں، جو اسلامیکلی وہ لوگ تھوڑا سا لرنڈ ہوتے ہیں، ان سے بھی بڑی بڑی مسٹیکس ہوتے ہیں، بہت سارے ان سے غلطیاں ہو جاتی ہیں، انٹینشنلی اور ان انٹینشنلی، ارادے کے ساتھ اور بغیر ارادے کے ساتھ. تب وہ لوگ پریشان ہو جاتے ہیں کہ اب کیا کرنا ہے، کیا صحیح ہے، کیا غلط ہے. اور ایک ٹاپک ایسا ہے کہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں اس کا ذکر کیا، صحابہ کو اس کے بارے میں گائیڈ کیا اللہ رب العالمین نے کہ رمضان کے مہینے میں کہ اپنے سیکشول ڈیزائرز کو یا اپنے میرائٹل انٹیمیسی کو کس طریقے سے پریکٹس میں لائے. اللہ رب العالمین نے سورہ بقرہ آیت نمبر 187 میں اس کا ذکر کیا ہے، احل لکم لیلۃ الصیام الرفث الی نسائکم، تمہارے لیے جائز ہے، پرمیشبل ہے کہ تم اپنی عورتوں سے انٹیمیٹ ہو سکتے ہو رات کے موقع پر، روزہ رکھنے کے رات کے نائٹ کے ٹائم میں، کیونکہ ڈے کے ٹائم میں آپ لوگ فاسٹنگ میں رہتے ہو.
हुन्ना लिबास लकुम व अंतुम लिबास लहुन, क्योंकि मर्द और औरत, वाइफ एंड हस्बैंड, एक दूसरे के लिए गारमेंट जैसे हैं। गारमेंट इतने नियरेस्ट हैं, इतने क्लोजेस्ट हैं। अलिम अल्लाहु अन्नकुम कुंतुम तख्तानून अनफुसकुम, और अल्लाह को ये मालूम है कि तुम लोग में से कुछ लोग ऐसे हैं जो डरते हैं रमजान के मौके पर, रात में भी इंटीमेट नहीं करते, जिनसी ताल्लुकात नहीं रखते, या डरते हैं कि कहीं हमसे गलती ना हो जाए, या दिन में हालत रोजे में, रोजे की हालत में भी तुम लोग बहुत डरते हो कि पकड़ने से कुछ हो जाएगा, छूने से कुछ हो जाएगा, या इंटरकोर्स के करीब हो जाएंगे। ए डर डर, तख्तानून का एक माना ये हो गए, कुन तुम तखाफून, तुमको डर है, फियर है। ओके, उस डर से बाहर लाने के लिए क्लियर कट इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर दिया गया है। फता बालेकुम, अगर तुमसे गलती अगर हो भी गई, ओके, अल्लाह ताला से तौबा करो, व आफा अनकुम, और अल्लाह रब्बुल आलमीन तुमसे वो गुनाह माफ करेंगे किया है। فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا, और जब इफ्तारी का टाइम हो जाए, फास्टिंग हो जाए, सुबह तक यानी कि सुबह सादिक तक, फजर के अजान तक, तुम लोग एक दूसरे के साथ इंटरकोर्स कर सकते हो, हस्बैंड वाइफ अपने साथ। ओके, ये सारे इंफॉर्मेशंस अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान में दिया है, और सहाबा में भी ये परेशानी आती थी। एक हदीस मैं सुनाता हूँ, बाद में मैं कुछ प्रैक्टिकल इश्यूज के ऊपर बाद में आऊँगा, पहले कुछ स्क्रिप्चर्स आपके सामने मैं बताऊँगा कि स्क्रिप्चर्स में बहुत सारे हमारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। पहला स्क्रिप्चर्स मैंने कुरान की सूरह बकरा की आयत नंबर 187 बताया। दूसरी आयत है, ये बुखारी मुस्लिम की हदीस है, हज़रत अबू हुरैरा रावी हदीस हैं, रिपोर्ट करते हैं हदीस को। जा रजुल इला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फकाल हलकतु या रसूल अल्लाह, एक आदमी आए, एक मुसलमान अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, आके बोले, अय अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं बर्बाद हो गया, मैं हिलाक हो गया, मैंने बहुत बड़ा गुनाह किया है। ओके, मुझे मेरी गुनाह पर शर्मिंदगी है, मैं बर्बाद हो गया, क्या किया? फकाला काला वकातु आला इम्राती फी रमदान, मैंने अपने बीवी के साथ इंटरकोर्स किया रोजे की हालत में, रमदान के दिन में रोजे की हालत में मैंने इंटरकोर्स किया। ठीक है, काला, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले बता दिया था कि भाई रोजे की हालत में इंटरकोर्स नहीं करना, और ये भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्रॉब्लम बता दिया था कि भाई अगर करेंगे तो उसका कफारा है, उसका एक पनिशमेंट है जो आपको देना पड़ेगा। ठीक है, ये भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने को बता दिया, जिसको एक्सपिएशन बोलते हैं, एक्सपिएशन, कफारा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस आदमी से, उस सहाबी से पूछते हैं, हाँ तुमसे तो गलती हो गई, तुमने बहुत बड़ा गलती तो किया है, अब क्या करेंगे? हल तजिदु मा तअतिकु रकबह, तुम्हें फर्स्ट ऑफ ऑल अगर पॉसिबल है तो तीन ऑप्शन है, तीन जो है आपको, तीन टाइप के, आपको तीन में से कोई एक काम आपको करना है, और उसका सीक्वेंस ऐसा है, फर्स्ट ऑफ ऑल आपको एक किसी स्लेव को आज़ाद करना है, फ्री करना है स्लेव को। अल्लाह के नबी के ज़माने में स्लेव होते थे, जंग होते थे मुसलमानों के और काफिरों के, तो स्लेव्स को पकड़े जाते थे, उनको आज़ाद करने का ऑप्शन शरीयत ने बहुत दिया ताकि वो आज़ाद हो जाए, किसी के स्लेव होके ना रहे। ओके, स्लेवरी को ख़त्म करने का एक जरिया था, तो अल्लाह के नबी ने कफ़ारे के तौर पर फरमाया कि फ़लाँ, अगर कोई अगर स्लेव है किसी के पास, उसको तुम खरीदो उसके मालिक से, उसके ओनर से, और उसको आज़ाद कर दो। और आज के ज़माने में तो है नहीं, आज के ज़माने में, करंट एरा में हम लोग जो है, चाहे इंडियन हो चाहे इंडिया के दूसरे कंट्री में रहने वाले हो, आज के ज़माने में हमारे लिए यहाँ पे स्लेवरी नहीं है, तो स्लेव्स नहीं है, तो वो ऑप्शन हमारे लिए नहीं है, फर्स्ट ऑप्शन हमारे लिए नहीं है। अगर किसी ने रमज़ान के रोज़े की हालत में फजर के बाद से लेकर मगरिब से पहले इंटरकोर्स किया, ओके, सो दूसरा ऑप्शन उसके लिए आता है कि अंतसूम शहरैन मुततबिईन, 2 महीने के रेगुलर कंटिन्यूली रोज़ा रखना, बीच में कोई आप गैप नहीं दे सकते, आप 2 महीने के चांद के महीने के हिसाब से 2 महीने आपको, 2 महीने रोज़ा रखना है, 2 मंथ के रोजेस फास्टिंग रखना है। अगर इसकी भी ताकत नहीं रखते आप, फिजिकली आपके लिए बर्डन है,
तो इसकी भी ताकत नहीं रख सकते। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुतइमा सित्तीना मिस्कीना, एक रोजे के बदले, यानी जो रोजा आप नहीं रख सकते, 60 रोजा नहीं रख सकते थे, तो ये 60 रोजे के बदले 60 मिस्कीनों को, 60 गरीबों को, नीडी लोगों को आप खाना खिलाओ, खाना अनाज खिलाओ। ये इस हदीस में हमको बहुत सारी चीजें मालूम पड़ी कि भाई गलतियां हो सकती हैं, और गलती के बाद फौरन आदमी को उससे तौबा करना चाहिए फर्स्ट ऑफ ऑल, यानी कि हालत रोजे में कोई इंटरकोर्स कर सकता है, उसको छुपाना नहीं चाहिए, फौरन अल्लाह से तौबा करना है, क्योंकि ये गुनाह है, क्योंकि अल्लाह के पास ये गुनाह है, ऐसा नहीं करना है। और अगर किसी ने किया तो उसके लिए ये सारी चीजें हैं जो एक्सपिएशंस के तौर पर, कफारा के तौर पर उसको अदा करना है, ये आप लोग नोट कर लो, आगे बढ़ते। और एक हदीस है जो हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अनहा फरमाती है, कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युकब्बिलु व हुवा सॉइम, अपने बीवी को यानी मुझे, हजरत आयशा फरमाते हैं मुझे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोजे की हालत में किस करते थे, किस करते थे, इंटीमेटिकली किस होता है, वो युबाशिरु व हुवा सॉइम, और एक दूसरे से करीब होते थे इंटीमेटिकली, अपने बीवियों से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करीब होते थे, नजदीक होते थे। ए मे बी विथ क्लोथ भी हो सकता है, कपड़े के ऊपर भी हो सकता है, या कपड़े के बगैर भी वो लोग क्लोज हो सकते हैं, और वो रोजे की हालत में होते थे। सो आगे अल्लाह के नबी फरमाते हैं, वलाकिन्नहु अमलकुकुम लिइर्बिही, के लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने डिजायर्स पर कंट्रोल करने में, अपने डिजायर्स पर कंट्रोल करने का जो ताकत नबी के पास बहुत था, इसके लिए वो हालते रोजे के पोजीशन में भी, रोजा रखते हुए भी, फास्टिंग करते हुए अपने बीवियों से इंटीमेट होते थे, उनके साथ फोर प्ले करते थे, उनको किस करते थे। इस हदीस से ये मालूम हो गया कि अगर किसी को अपने सेक्सुअल डिजायर्स पर कंट्रोल करने की ताकत है, क्योंकि इंटीमेटिकल जो भी प्रैक्टिसेस हैं, या फोर प्ले या किसिंग है या हगिंग है, ये एंटरकोर्स तक लीड ना करे, एंटरकोर्स तक जाने का जरिया ना बने, बिल्कुल नहीं। अगर उसका अगर डर है इंसान को, या इससे पहले अगर ऐसा हो चुका है, ऐसा करके वो इंटरकोर्स करने पर गया, या जो है मनी डिस्चार्ज हो गया, तो उसके लिए बिल्कुल जायज नहीं है ये। हाँ, जिसको पूरा यकीन है कि नहीं वो कंट्रोल कर लेगा, थोड़े वक्त के लिए, थोड़े मिनट्स के लिए वो ये कर लेगा, वो आदमी के लिए अल्लाह के नबी ने फरमाया कि क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये रिस्क इसलिए लेते थे, इंटीमेट और किसिंग और फोर प्ले इसलिए करते थे, क्योंकि वो आम मुसलमान के बनिस्बत अपने डिजायर्स पर, अपने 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 सेक्सुअल डिजायर्स पर उनको कंट्रोल करने की ताकत बहुत थी। तो इससे क्या हुआ, उलमा इकराम ने क्या फरमाया है कि इंसान को दो चीजें देखना है, एक मर्द को दो चीजें देखना है, या औरत को दो चीजों को कंसिडर करना है, बीवी को या वाइफ एंड हस्बैंड को, ईच बोथ को दो चीजें कंसिडर करना है। एक, एज ए हस्बैंड वो खुद कंट्रोल कर सकता है, अगर नहीं कर सकता है तो वो दूर रहे, दूर रहे, अपने माइंड को डाइवर्ट करे। और दूसरा ये देखना है उस हस्बैंड को, मैं कंट्रोल कर सकता हूँ, मे भी मेरी बीवी कंट्रोल नहीं कर सकती, उसको एक इरिटेशन हो जाएगा, और वो जो है वो इंटरकोर्स तक जाने का चांसेस है, या इस पॉइंट को नोट करना, या मेरे फोर प्लेइंग के वजह से, या शौहर के या हस्बैंड के किसिंग या हगिंग या इसकी वजह से उसका उसको मनी उसका मनी या उसको डिस्चार्ज होने का चांस है, क्योंकि सिर्फ मर्द अपना ख्याल रखना भी उसको जरूरी है, अपने डिजायर्स पर कंट्रोल कर सकता है क्या नहीं, और साथ साथ हर वाइफ को अपने हस्बैंड का ख्याल रखना है, वाइफ को भी, वाइफ के लिए भी जरूरी है कि मैं तो कंट्रोल कर लूंगी लेकिन मेरा शौहर कंट्रोल नहीं कर सकेगा अगर मैं ज्यादा एक्सटेंड अगर किया, गॉट इट। तो
ये शेख हुसैमीन रहीमुल्लाह भी यही बोलते हैं और फतावे वगैरह में इसी का जिक्र है। ये दो हदीसें हमारे लिए इस मामले में एक हुज्जत है और मेन स्ट्रीम में ये बात करते हैं। फिर मैं आपको अभी एज पर द जो कंटेंट, मैं कुछ बातें आपको मैं बताते चले जाता हूँ। पहले तो हम लोगों ने ये हमको जानना है कि रोज़ा जब हमने रखा है तो उसको नलिफेर करने के बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे खाना है, पीना है, ओके। उसी में से ये है कि अपनी शहवत को, अपने डिज़ायर, अपने सेक्सुअल शहवत को पूरा नहीं करना, उससे रुक जाना, ये रोज़े की हालत में ज़रूरी है। अगर कोई रोज़े की हालत में अपने सेक्स को अपने सेक्स को कंट्रोल नहीं किया, तो अपने बीवी से उसने अगर इंटरकोर्स किया, तो ये नल्ली फेयर ऑफ द सौम और फास्टिंग में है। ओके, हदीस मैंने आपको पढ़ के सुनाया। कभी कभार ऐसा होता है कि इंटरकोर्स करते हैं, इंटरकोर्स करके थोड़ा इंटरकोर्स करके खामोश हो जाते हैं, लेकिन उनको डिस्चार्ज नहीं होता, क्योंकि इंटरकोर्स में दो चीज़ें हैं, एक डिस्चार्ज होना भी नली फेयर है, और औरत और मर्द के जो शर्मगाह है, जो प्राइवेट पार्ट है, जो इंटरकोर्स करने का जो प्रोसेस है, अगर औरत के शर्मगाह में, औरत के वेजेना में अगर मर्द का अगर पेनिस अगर चला गया, डिस्चार्ज हो या ना हो, तब भी रोज़ा नलीफाई हो गया, ब्रेक हो गया। वो इल्लम यंजिल, भले से ना वो जो है डिस्चार्ज नहीं हुआ हो, एक बात। दूसरी बात ये है कि मैंने बोला कि एक्सपिएशन, कफारा जो देना है, ओके, स्लेव स्लेव को आज़ाद करना है, 60 दिन के रोज़े रखना है विदाउट गैपिंग, थर्ड 60 लोगों को, 60 लोगों को, गरीबों को, मिस्कीनों को खाना खिलाना है। ये उस आदमी के लिए है, उस हस्बैंड एंड वाइफ के लिए है जो अपने इरादे से, अपने पूरे लाइक से, अपने पूरे कंट्रोल के साथ, अपने पूरी चाहत के साथ खुद किया। कभी कभी सवाल ऐसे आते हैं हमको कि भाई शौहर ने बीवी को फोर्स किया, शौहर ने बीवी को फोर्स किया, तो इरादा और इंटेंशन किसका था यहाँ पे? शौहर का था, बीवी का इंटेंशन नहीं था। बीवी ने अपोज करने का या उसको उसको उससे दूर जाने का कोशिश किया, लेकिन शौहर इंटीमेसी के खुमार में अपने आप को वो उससे दूर नहीं कर सका, जबरदस्ती किया औरत पर, औरत के साथ फोर्सफुल्ली उसने इंटरकोर्स किया, तब कफारा और एक्सपिएशन सिर्फ शौहर के लिए, हस्बैंड के लिए है, वाइफ के ऊपर नहीं है। अगर दोनों ने अपने इरादे के साथ, दोनों ने म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ, म्यूचुअल कंसर्न के साथ, हस्बैंड वाइफ ने अगर किया है, तो दोनों के ऊपर भी कफारा है, एक बात याद। दूसरी बात जो मैं अभी करने जा रहा हूं आपके सामने, बहुत सारे लोग आज के जमाने में, और पहले जमाने में भी करते थे, लेकिन आज के जमाने में यह ज्यादा हो गया, क्योंकि सोशल मीडिया ने इस कंटेंट को बहुत इजी कर दिया, अल्लाह हम सब की हिफाजत करे, के मास्टरबेशन करते हैं, मास्टरबेशन करते हैं। ये नाजायज है, हराम है और गलत है, जनरली भी गलत है, इंडिविजुअल आदमी के लिए मास्टरबेशन करना, ओके। इसको समझ के दो चीजें मैं यहाँ पे आपको बता रहा हूँ। नंबर वन, कॉमन डेज में भी मास्टरबेशन करना हराम है, कॉमन डेज में भी मास्टरबेशन करना हराम है। वन सेकेंड, कॉमन डेज में मास्टरबेशन करना हराम है इंडिविजुअल आदमी के लिए, अनमैरिड के लिए, जिसकी शादी अभी नहीं हुई है उसके लिए, और उस आदमी के लिए भी जो बीवी से दूर है उसके लिए
मुश्तज़नी करना, अपने हाथ से अपने अपने जो है अपने प्राइवेट पार्ट को पकड़ करके उससे लज्जत लेना, उससे अपने आप को आ, आ, क्या मनी का निकालना, औरत हो या मर्द हो, ये जनरल डेज में भी हराम है, नाजायज है, उससे बचना है। इसके बहुत सारे नुकसान हैं इंसान के बदन, उसके फिजिक, उसके माइंड, उसके सोल, उसकी चेस्टिटी, सबके लिए इसमें लॉसेस हैं। मैंने इससे पहले के मेरे बहुत सारे क्लासेस में इसको जिक्र किया है। हाँ, ये नॉर्मल डेज में जायज है मर्द और औरत के लिए एक दूसरे के साथ, नॉर्मल डेज की बात कर रहा हूँ, जायज है मर्द और औरत के लिए जब वो एक साथ रहते हैं, एक दूसरे के साथ इंटीमेटिकली मास्टरबेशन कर सकते हैं, और जरूरत है तो मास्टरबेशन कर सकते हैं या इंटरकोर्स भी कर सकते हैं। लेकिन रमजान में रोजे की हालत में, दूसरी बात कर रहा हूँ, रमजान में रोजे की हालत में आम आदमी के लिए, कॉमन आदमी के लिए जो अनमैरिड है या अपने वाइफ से दूर है, उसके लिए तो डबल हराम है। एक तो इटसेल्फ इट इज हराम, द रीजन नंबर वन। रीजन नंबर टू इज व्हाट, वो ये गुनाह कर रहा है, ये कमिट कर रहा है गुनाह का एक नोबल डेज में, ही इज ब्रेकिंग द फास्टिंग विच इज ऑब्लिगेटरी ऑन हिम, जो फर्ज वाजिब रोजे को वो तोड़ रहा है। हाँ, रोजे की हालत में बीवी के साथ भी मास्टरबेशन करना हराम है, जबकि दूसरे दिनों में हलाल था। ये औरत के साथ हस्बैंड वाइफ में भी कंट्रोल करना ये बहुत जरूरी है। अगर किसी ने मास्टरबेशन किया तो उसके लिए तौबा जरूरी है और कजा करना जरूरी है। जैसा कि इंटरकोर्स में तौबा था, कजा था और फिदिया था, और मास्टरबेशन में तौबा है और कजा है, मास्टरबेशन में एक्सपिएशन या कफारा नहीं है। गॉट इट? दलील इसकी यह है, इस बात की दलील यह है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, एक रोजेदार यत्रुकु तआमहु व शराबहु व शहवतहु मिन अजली। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है कि रोजेदार, एक फास्टिंग करने वाला, रोजा के जरिए से फूड फूड होता है ना, जो लिक्विड होता है या खाने का चीज होता है या पीने का चीज होता है, उससे अपने आप उसको छोड़ देता है, उसको अवॉइड करता है, और अपने डिजायर्स को भी फॉर द सेक ऑफ अल्लाह, अल्लाह को राजी करने के लिए अपने डिजायर से भी वो रुक जाता है। तो ये सारी चीजें अगर किसी ने इंटरकोर्स किया या मास्टरबेशन किया तो फिर वो रुका नहीं, जैसा कि खा लिया तो रोजा टूट गया, पी लिया तो रोजा टूट गया, और अपने शर्मगाह को अगर मास्टरबेशन के जरिए से अगर उसने ये कर लिया, डिस्चार्ज कर लिया, तो वो गुनहगार है। अगली बात यह है, जैसा कि मैंने कहा कि रोजे की हालत में इंटीमेटिकली आपस में मिल सकते हैं, हस्बैंड वाइफ किसिंग कर सकते हैं, हगिंग कर सकते हैं, लेकिन किसिंग में दो चीजें हलक के नीचे नहीं जाना चाहिए। ओके, हलक के नीचे नहीं जाना चाहिए कि जैसे अगर किसिंग में सामने वाले की कोई ऐसी चीज, या तो उसका पसीना, ओके, या तो उसका थूक, अपने बीवी से जब किसिंग किए तो उसका थूक या उसका पसीना, वो चीज अगर किसिंग कर भी रहा है तो उसको थूक देना चाहिए, उसको अंदर नहीं लेना चाहिए। ये फुकहाए इकराम ने इसको, फुकहा मतलब हदीसों के ऊपर रिसर्च करके उससे मसाइल, उससे जो ऑर्डर्स और रूलिंग्स को डिफाइन करने वाले उलमा इकराम ने इस बात को क्लियरली बताया, किस कर सकते हैं आप, लेकिन इस हद तक कर सकते हैं कि कोई कंटेंट, जैसे बीवी से अगर किस कर रहे हैं तो उसका पसीना या उसका थूक, ओके, मर्द अपने मुंह में नहीं ले सकता और औरत भी अपने मुंह से अंदर नहीं ले सकती, अगर निकल भी गया तो उसको थूक देना चाहिए, मुंह को साफ कर लेना चाहिए या कुल्ली कर लेना चाहिए, पानी से कुल्ली कर लेना चाहिए। ये बात क्लियर कर लो अपने साथ, अपने पास।
एक फोन कभी कभार हमको आता है कि मौलाना मैं अकेला हूँ, शादी भी नहीं हुई है और मैंने आज कुछ अपने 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 जो है थिंकिंग वर्ल्ड में इतना डीपर चला गया कि मैंने मास्टरबेशन कर लिया, नाउज़ बिल्ला। और हम पूछते हैं कि भाई तुझको तो मालूम था कि भाई मास्टरबेशन करना हराम है, तो क्यों किया? तो बोलता है कि दो लोग होते हैं, एक तो बोलते हैं कि मास्टरबेशन करना हराम है बल्कि मुझे नहीं मालूम था फर्स्ट ऑफ ऑल, और एकला बोलता है कि मास्टरबेशन करना हराम था मालूम था लेकिन ये फास्टिंग को ब्रेक करने वाला है ये नहीं मालूम था मुझे, हॉनेस्टली नहीं मालूम था। ओके, दो अलग चीजें हैं। मास्टरबेशन करना गलत है बोल के भी बहुत सारे बच्चे लोग समझते हैं कि सही है, गॉट इट। तुम्हारी बेटियां भी हो सकती हैं, तुम्हारे बेटे भी हो सकते हैं, तुम्हारे दोस्त भी हो सकते हैं जो ये इल्म लिए हैं कहीं से कि मास्टरबेशन करना हलाल है, जायज है। ओके, सो उनके लिए आपकी तरफ से ये बात डायरेक्टली या इनडायरेक्टली जाना चाहिए कि नहीं है। ओके, रमजान के रोजे में ये नलीफायर है बोल के नहीं मालूम था, अगर किसी को रियली नहीं मालूम था तो उसका रोजा नलीफाई नहीं होता है क्योंकि उसको नहीं मालूम, उसका उसका उसका, उसका उसको नॉलेज नहीं है, उसका उसको क्या नहीं है, उसको नॉलेज नहीं है। क्योंकि बगैर इल्म के अगर किसी से अगर ऐसी गलती हुई तो वो उसके लिए वो माफ है, जब तक इल्म आने के बाद अगर किसी ने ऐसा किया तो वो पनिशेबल है और वो जो है गुनाह है और बहुत बड़ी गलती है। ये बात जहन में रख लो, फिर आगे बढ़ते हैं। अच्छा, जब हस्बैंड एंड वाइफ आपस में इंटीमेटिकली जब क्लोज होते हैं, अकरमकुमुल्लाह, आपस में मिलते हैं, किसिंग करते हैं, हगिंग करते हैं, टचिंग करते हैं, तो कभी कभार एक लिक्विड निकल जाता है जो स्पर्म नहीं होता, जो स्पर्म से पहले बोलते हैं, जिसको मजी बोलते हैं, मजी मजी यानी एक हल्का सा एक कतरे के जैसा एक लिक्विड निकलता है, थिक लिक्विड निकलता है बिफोर इंटरकोर्स या एरेक्शन के बाद, या औरत को भी निकलता है औरत का, लेकिन वो दिख के नहीं आता, अंदर का अंदर निकलता है, लेकिन मर्दों को ज्यादा निकलता है एज पर द बायोलॉजिकल साइंस जो है, औरतों को उसके बनिस्बत मर्दों को जनरली निकलता है वो थोड़ा सा। अगर वो निकल गया बीवी से इंटीमेसी करते हुए, या बीवी के बगैर आदमी अगर सोचते सोचते अगर चला गया और मजी निकल गई, तो वो उससे तौबा कर लेना है यानी उससे दूर हो जाना, अपने आप को अल्लाह से माफी मांग लेना है। ओके, उससे रोजा ब्रेकअप नहीं होता, हस्बैंड वाइफ के लिए भी और नॉन मैरिटल मैरिड आदमी के लिए भी। और एक बात यहाँ पर है, और एक चीज जो वदी बोल के एक दो एक है मनी जो कि हमने स्पर्म को जिसको बोलते हैं, एक है मजी जो जनरली बिफोर द क्लाइमैक्स या बिफोर द इंटरकोर्स आफ्टर द एरेक्शन जो शर्मगाह से निकलता है, इंटर जो है फोर प्ले पे के मौके पर। थर्ड चीज है जो नेचुरल गर्मी की वजह से या फूड की वजह से या क्लाइमेट की वजह से या हार्मोनल चेंजेस की वजह से जनरली निकलता है, लाइक के यूरिन पेशाब की जैसा, जिसको वदी बोलते हैं, वदी वाव दाल या वदी बोलते हैं। ओके, अगर वदी वदी का ताल्लुक रोजे से कुछ भी नहीं है, अगर वदी अगर किसी को निकल गया वो जनरली पेशाब से पहले निकलता है या पेशाब के बाद निकलता है, थोड़ा सा वाइट वाटर होता है। ओके, थिक हो थोड़ा सा थिक होता है पेशाब से, पेशाब के पानी से थोड़ा सा थिक होता है, गाढ़ा होता है, लेकिन उससे वजू कर लेना है, अगर वो वदी अगर किसी को निकल गया तो उसको वजू कर लेना है। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। रोजे की हालत में अगर किसी ने सोया फजर के बाद सो गया या कैलुला किया जोहर के बाद, इस हालत में कि वो सोया हुआ है नींद में है, ओके, नींद की हालत में अगर किसी को ड्रीम आ गया, सेक्सुअल या इंटीमेटिकल कोई ड्रीमिंग हो गया,
नाइट फ्लो हो जाना, ओके, ड्रीम ड्रीम की वजह से कुछ देखना, कुछ करना, और जिसकी वजह से अगर एहतलाम हो गया तो उसके लिए गुसुल है, उसका ताल्लुक रोजे के टूटने से, रोजे के कटने से कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। और एक मसला है यहाँ पर, बहुत सारे लोग सोशल मीडिया में आजकल नाउज़ बिल्ला सुम्मा नाउज़ बिल्ला बहुत एडिक्टेड हैं और यूज्ड टू हैं, कुछ चीज़ें देखते हैं और अपने आप को रोक नहीं पाते और चले जाते हैं, बह जाते हैं गुनाह के दलदल में, गुनाह के जो है कीचड़ में अपने आप को डुबो देते हैं। ओके, वहां से आना उनके लिए शैतान आसान नहीं किया रहता है, उसके एडिक्ट होके रहते हैं या टाइम पास करने के लिए देखते रहते हैं। या कोई आदमी इंटीमेटिकली थिंक करता है, इंटीमेटिकली थिंक करता है अपने वाइफ के बारे में या किसी औरत के बारे में। अपने वाइफ के बारे में थिंक करना इंटीमेटिकली जायज है, नंबर वन, अपने वाइफ के बारे में इंटीमेटिकली थिंक करना जायज है, अगर दूर है, अगर कोई, अगर शौहर अगर दूर है, अपने बीवी के बारे में इंटीमेटिकली थिंक कर रहा है तो उसके लिए अलाउड है। लेकिन अगर नॉन मैरिड, अगर कोई पर्सन अगर किसी औरत के बारे में, किसी फिल्म के बारे में, किसी हीरोइन के बारे में नाउज बिल्ला, या किसी औरत के बारे में जो बाजार में देखा उसके बारे में नाउज बिल्ला सुम्मा नाउज बिल्ला अगर थिंक करता है, शहवत में फिक तफक्कुर बोलते हैं उसको, डी पर जाना, ओके, और जिसकी वजह से उसका डिस्चार्ज हो गया, डीप थिंक की वजह से वो डिस्चार्ज हो गया, पता है ये होता है, शहवत में इतना डीपर सोचते हैं, इंटीमेटिकली इतना डीपर सोचते हैं या इतना इतना लॉन्ग कंटेंट देखते हैं कि वो मनी उस जगह से निकल जाती है, बाहर आ जाती है। पहली बात तो ये हराम है, एक गुनाह है और इससे तौबा जरूरी है, और रोजा हमें यही सिखाता है कि भाई इसको कंट्रोल करो। 30 दिन अगर हम लोगों ने अपने मोबाइल के ऊपर कंट्रोल किया, अगर किसी को पॉर्न देखने की, गलत फिल्में देखने की हमारे बहुत सारे नौजवानों में आदत है, हम लोग केसेस यहाँ पे रिसीव करते हैं, केसेस बहुत सारे इधर रिसीव करते हैं सम्मान काउंसलिंग सेंटर में उड़पी में, वाइफ्स अपने बीवी के बाद अपने जो है हस्बैंड के बारे में बोलते हैं कि मेरा हस्बैंड पॉर्न कंजम्पशन करता है, अपना शौहर अपनी बीवी के बारे में बोलता है कि पॉर्न एडिक्टेड है मेरी वाइफ नाउज़ बिल्ला, या बहुत सारे हस्बैंड या वाइफ्स ऐसे बोलते हैं कि बिफोर शादी, शादी से पहले उन लोगों ने पॉर्न को बहुत देखा है, जिसकी वजह से मास्टरबेशन भी बहुत लंबा टाइम उन्होंने किया है। ये मेरे भाइयों और बहनों, ये आज का बड़े इविल्स हैं, सोशल के बड़े बड़े इविल्स हैं, माशरे के बड़ी बड़ी जराइम हैं ये सब, और बहुत ही सेफ और आदमी करता है, चोरी करता है तो पकड़ा जाएगा, अगर धोखा देता है तो लोग उसको बोलेंगे, शराब पीता है तो पहचाना जाएगा, ये जो लस्ट की वजह से, लस्ट शहवत की वजह से, हवस की वजह से जो लोग मास्टरबेशन करते हैं और रमजान में भी उसको नहीं छोड़ सकते, और शादी के बाद ही कैन नॉट बिकम गुड हस्बैंड, सुबहान अल्लाह। हमारे रिसर्च के हिसाब से, सम्मान काउंसलिंग सेंटर में रिसर्च के हिसाब से 3rd नंबर पे हमने लाया है इसको, आजकल के बहुत सारे केसेस आते हैं जो डिवोर्स के जो रीजंस हैं, सेपरेशन के या वीक रिलेशन को खराब करने के, कॉन्फ्लिक्ट को पैदा करने के, ये है कि भाई सेक्सुअल या सेक्सुअली अपने आप को रॉन्ग ड्राइव करते हैं, सेक्सुअली अपने आप को अंडरस्टैंड नहीं करते, या सेक्सुअली इम्पोटेंट होके रहते हैं, इम्पोटेंस में जाके रहते हैं, या ओवर डिमांड करते हैं। मेरी बहनों, मेरी कौम की बच्चियों, या मेरे भाइयों और बहन हजरात, ये सारे ऐसे क्राइम्स हैं जो के हमें जो दिखते हैं, जो क्राइम्स मार्केट में, उससे बड़े हैं ये, और बहुत इजी हैं, अपने बेड के ऊपर, अपने चादर, अपने ब्लैंकेट के अंदर भी आज इसको काम करता है, और नमाजी भी इसके अंदर हो सकता है, सुन्नत पर अमल करने वाला भी इस पे हो सकता है, पर्दा करने वाली औरत भी ये कर सकती है। तो रमजान में जब ये बातें हो रही हैं तो अल्लाह से हमें दुआ, तौफीक, कोशिश कोशिश डेडिकेशन करना है कि ऐसे सारे प्रैक्टिसेस और थॉट से हम बाहर आ जाएं।
तो मैं जो बात कर रहा था कि भाई डीपर सोचते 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 सोचते, सेक्सुअली सोचते, थिंक करते हुए, अगर विदाउट इंटेंशन, यहाँ पे इंटेंशन को लाओ, विदाउट इंटेंशन सोचा इंटेंशन से, लेकिन डिस्चार्ज करने का इंटेंशन नहीं था, सोचते सोचते इतना हो गया, एरेक्शन हो गया, अपने अपने जो है अपने प्राइवेट पार्ट को टच किया और वहां पे डिस्चार्ज हो गया। अगर उसने प्रैक्टिकली ये किया है, इंटेंशन हो गया, क्योंकि अगर अनइंटेंशन था तो वो अपने आप को रोक देता या रोक देती, क्या आप उसको लग रहा है कि अभी डिस्चार्ज हो सकता है, तो ही और शी कैन स्टॉप, कैन अवॉइड हिमसेल्फ। ओके, तो अगर यहां तक भी लीड कर लिया कि वो, एक होता है कि भाई विदाउट इंटेंशन निकल गया तो आपका रोजा नहीं टूटता है, विदाउट इंटेंशन ये वीकनेस की एक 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 ये है, सेक्सुअल वीक वीक जो लोग होते हैं उनको बहुत जल्दी डिस्चार्ज हो जाता है, दे नीड टू गो अंडर थेरेपी। ओके, सो अगर इंटेंशन के साथ, मतलब उसने इतना देखा इतना देखा, उसको मालूम है कि डिस्चार्ज होने वाला है, डिस्चार्ज हो सकता है, और उसने अपने हाथ का या अपने अपने ब्लैंकेट का या अपने बदन का या अपने थाइस का, कैसा भी अपने आप को उस अपने बदन को ऐसा यूज किया कि वो डिस्चार्ज हो जाए और वो हालत रोजे में है, तो वो तफक्कुर की वजह से, मास्टरबेशन नहीं किया लेकिन तफक्कुर, डीपर थिंकिंग की वजह से, लेकिन रिजल्ट ये हुआ कि उसने इजी कर दिया फ्लो होने के लिए, तो ऐसे आदमी का रोजा टूट जाता है। डीप थिंकर का उसमें इंटेंशन और फिजिकल, कितना उसने उसको सपोर्ट किया, अपने डिजायर को कितना रोक लिया, इसके जरिए से फैसला कर सकता है कोई भी आदमी कि भाई मेरा रोजा टूटा या नहीं टूटा, मैं या मैं किस कैटेगरी में आता हूं। ये बहुत ही लीडिंग इंफॉर्मेशंस हैं थे जो मैंने आपसे शेयर किया। अभी कुछ चीजें हैं जो कि बहुत ही प्रैक्टिकल, जो क्वेश्चंस हमको आते हैं, या बहुत सारे हस्बैंड्स ऐसा करते हैं या वाइफ के साथ ऐसा हो जाता है, औरत को, औरत जैसे वाइफ है घर पे, वो प्रेग्नेंट की वजह से या ब्रेस्ट फीडर है, वो ब्रेस्ट फीडिंग करती है, वो रोजा नहीं रखती, उसके लिए कजा है। ओके, वो रोजा नहीं रख सकती, वो बीमार की ऐसी है, या हाइज की हालत में, औरत हाइज या निफास की हालत में है, वो रोजा नहीं रखती। शौहर घर पे है, शौहर घर पे है, तो वो अपनी बीवी को इंटीमेटिकली उसके साथ वो इस हद तक जा सकता है, अपने बीवी को, थोड़ा गौर से सुनो इस बात को, अपने बीवी के साथ मास्टरबेशन कर सकता है, खुद का नहीं, अपनी औरत का, यानी अपनी औरत के प्राइवेट पार्ट के साथ कुछ ऐसा इंटीमेटिकली प्रैक्टिस करे, औरत को डिस्चार्ज हो जाए, क्योंकि वो रोजे में नहीं है, वो रोजे में नहीं है, या तो हाइज हाइज से है, या तो निफास से है, या तो वो उस रीजन से की वजह से ब्रेस्ट फीडर है या प्रेग्नेंट है या मरीज है, तो वो जायज है। शौहर अपने बीवी को उस हालत में इंटीमेट करे या उसके उसको डिस्चार्ज करे, उसको क्लाइमैक्स दिलाए, उसको फील कराए, उसको ऑर्गेजम, उसको फील ऑर्गेजम हो जाए औरत को, और वो रोजे में नहीं है औरत। उसका उसका उल्टा कर दो अभी, औरत घर पे रोजे से है, ये जायज है, पहली बात तो ये जायज है। ओके, पहली जो मैंने बोला औरत के साथ ऐसा कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे इस बात का ख्याल रखना है कि भाई मर्द औरत को इंटीमेट और खुश करने के लिए, उसको क्लाइमैक्स मिलाने के लिए, उसके उसके ऑर्गेजम के लिए खुद ना फंस जाए बस। और नहीं, वही अल्लाह के नबी ने फरमाया ना कि अल्लाह के नबी अपने डिजायर्स पर कंट्रोल करने की ताकत थी इसलिए करते थे, अगर आपको आप कंट्रोल नहीं कर सकते तो आपको भी अपने औरत के साथ क्लाइमैक्स इसको नहीं दिलाना है। इसको अभी उल्टा कर दो, अपोजिट में जाओ, औरत रोजे की हालत में, वाइफ अपने घर पे है, शौहर सफर से आया, ट्रैवलिंग से आया, सऊदी से आ गया, दुबई से आ गए, या ट्रैवलिंग से आया, या बीमार था, जेन्यूनली बीमार था, तो वो अपने बीवी के हाथों से मास्टरबेशन या फोर प्ले करा ले कर सकता है, करा ले सकता है, उसके लिए छूट है।
लेकिन इंटरकोर्स तो नहीं कर सकता, जैसा कि हमने इससे पहले पढ़ा और उसमें डिटेल पढ़ा हम लोग, इंटरकोर्स के अलावा सब कुछ कर सकता है। लेकिन मर्द को इस बात का पूरा यकीन होना चाहिए कि उसके लिए तो जायज़ है क्योंकि वो मुसाफिर है, बीमार है, लेकिन बीवी से फोर प्ले या इंटीमेटिकली प्रैक्टिस करते करते बीवी को बीवी मिसलीड ना हो जाए, बीवी भी खुद उसके अंदर ना आ जाए, तो खुद अपना ही नहीं सोचना, सामने वाले वाले के भी सोचना, तो बहुत सारी जगह पैसा होता है। एक चीज, एक मसला। दूसरा मसला, बीवी हैज की हालत में है और शौहर रोजे की हालत में है, या मुसाफिर है, या मुसाफिर है, दोनों की हालत में, अगर वो रोजे की हालत में अपने बीवी से अगर हैज की हालत में अगर जिमा किया तो ये गुनाह कबीरा है, मेजर सिन है, और उसके लिए बहुत बड़ा कफारा है, 1 दीनार। 1 दीनार उसको जो तकरीबन 2.5 दिरहम, 2.5 ग्राम है, 2.5 ग्राम सोने का जो वजन होता है, उसका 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 वजन से उसको कफारा एक्सपिएशन उसको देना पड़ेगा। गॉट इट? क्यों? औरत हैज की हालत में है, हैज की हालत में है, और शौहर मुसाफिर था, ट्रैवलर था, आया घर पे, ये रमजान में भी हो सकता है, बाकी दिनों में हो सकता है, तो ऐसी हालत में शौहर को अगर दोनों ने भी मिल के अगर सेक्स किया है, इंटरकोर्स किया है, दोनों को भी 1-1 दीनार या हाफ हाफ दीनार, हाफ दीनार वो हाफ दीनार ये उसको एक्सपिएशन के तौर पे देना, ये अल्लाह के नबी की हदीस है, सही रिवायत है, दीनारुन और निस्फ दीनार, हालत हैज में अगर इंटरकोर्स किया, 1 दीनार या निस्फ दीनार जो है उनको कफारा देना है, चाहे वो शौहर रोजे की अगर हालत में अगर है तब भी, या कॉमन डेज में भी अगर है तब भी। एक मसला है यहाँ पर, हदीस के अंदर भी इसका जिक्र आता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहा गया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने औरतों से इंटरकोर्स करते रात में और सहरी करते, ठीक है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंटरकोर्स करते और सहरी करते, इस हालत में कि वो नहाते नहीं थे, जुनूब जनाबत की हालत में रहते थे, इन द स्टेट ऑफ इम्प्योरिटी रहते थे, मेजर इम्प्योरिटी, जनाबत का जो इंटरकोर्स के बाद जो इम्प्योरिटी होती है वो मेजर इम्प्योरिटी है, मेजर इम्प्योरिटी में सहरी खा सकते हैं आप, लेकिन नमाज से पहले आपको गुसुल कर लेना है, नमाज से पहले आपको गुसुल कर लेना जरूरी है। अच्छा, रात की हालत में या बिफोर फजर अगर इंटरकोर्स कर लिया औरत के साथ, और औरत के शर्मगाह में उसका कुछ स्पर्म या मर्द का स्पर्म बाकी रहता है, उसी टाइम नहीं निकलता बाहर, बाद में 8 बजे, 9 बजे, 10 बजे, यानी कि डे के टाइम में अगर निकल गया तो उससे रोजा नहीं टूटता, सिर्फ उससे वुजू कर लेना है, बस उसको वुजू कर लेना है, एक चीज डिस्चार्ज हो गई शर्मगाह से, उसके वेजाइना से, तो उसको वुजू कर लेना है, उसके ऊपर और कुछ भी जरूरी नहीं है। ये एज ए नटशेल मोस्ट इम्पॉर्टेंट कुछ मसाइल थे जो फास्टिंग के हालत में जो हमारे ऊपर एक मुसलमान को जिन अहकामात का लिहाज करना है उसके बारे में मैंने आपको बताया। अब मुमकिन है बहुत सारे सवाल तुम्हारे यहाँ पर फिनिश हो गए हो, बहुत सारे सवालात के जवाब आपको मिल गए हो, अगर मिल गए तो उसको जो है आप रिपीट मत करो, अगर नहीं मिले हैं कोई और चीजें भी अगर है तो उसको आप लोग सवाल के जरिए से पूछ सकते हैं आप। बात मेरी सुनाई दे रही है? जी शेख, अलहमदुलिल्लाह। तो शेख, हमारे पास पहले से कुछ सवाल हैं शेख। इसको ओके पहले ओके कंप्लीट कर लेंगे इंशाल्लाह, फिर
दीगर कोई पूछना चाहते हैं तो अनम्यूट करके पूछ सकते हैं इंशाल्लाह। देखो कुछ ठीक है, सवाल यहाँ पे आए हैं जो कीन जो बहुत ही क्लोजेस्ट है हमारे हमारे टॉपिक से, मैं उसको ये देता हूँ। एक करता हूँ, कुछ चीज़ें नॉर्मल हैं जो रोजे से ताल्लुक नहीं है तो उसको मैं छोड़ता हूँ, अगर जरूरत पड़ेगा तो ये करेंगे। ओके, तो चक मैं पढ़ दूं आपके लिए सवाल। हाँ पढ़ सकते हैं। जी पढ़िए। शेख, ये आके रोजे और सलाह के ताल्लुक से है कि वो अब 5 वक्त नमाज ठीक से नहीं पढ़ रहे हैं, बट रोजा कंप्लीट रख रहे हैं, तो इसका हुक्म क्या है करके पूछ रहे हैं। ये देखो मुकम्मल 5 वक्त। जी नमाज को छोड़ने वाले गुनाह कबीरा के मुर्तकिब है, गुनाह कबीरा है रोजा छोड़ना, ठीक है, यानी नमाज छोड़ना, फर्ज नमाजों को अपने वक्त पे नहीं पढ़ना, ये बड़ा गुनाह है। लेकिन उनके भी बहुत सारे दर्जात हैं, बहुत सारे उनके लेवल्स हैं। फर्स्ट लेवल ये है कि फर्स्ट जो हायर लेवल ये है कि आदमी नमाज पर बिलीव ना करे, नमाज को कंपलसरी ना समझे, तो वो आदमी काफिर है। जो नमाज को कंपलसरी ना समझे उसको अपनी जिंदगी से डिस्कार्ड कर दे, डिस्कार्ड कर दे, वो आदमी काफिर है। और एक आदमी है जो डिस्कार्ड नहीं करता, मानता है दिल से, उस पर बिलीव करता है, लेकिन सुस्ती से अपने बिजनेस के लिए, अपने काम की वजह से, अपने सोने और खाने पीने में इतना मगन है कि उसमें पंक्चुअलिटी नहीं है, तो वो आदमी काफिर नहीं है, वो गुनहगार है, बहुत बड़ा है, यानी शिर्क के बाद जो गुनाहों में से तारिकुस्सला है, तरकुस्सला है, नमाज को छोड़ देना है, उसका उसको गुनाह मिलेगा। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो रोजा रखे, अगर वो इस कैटेगरी का है, नमाज को मानता है, कभी कभी पढ़ता है, कभी कभी छोड़ता है, तो उसका अगर वो रोजा अगर रखता है तो रोजा विल बी एक्सेप्टेबल, रोजा इज करेक्ट, मे बी दिस रोजा, दिस फास्टिंग विल लीड हिम टू बिकम गुड प्रेयर, अच्छा नमाजी बना सकता है उसको। ऐसा नहीं है कि अगर नमाज बराबर से नहीं पढ़ता है तो रोजा भी ना रखे, तो ऐसा नहीं है। आगे दूसरा। शेख, इसी से मुतालिक एक और सवाल है कि रोज़ा रख रहे हैं और 3 या 4 वक्त ही वो पढ़ पा रहे हैं, तो 1 वक्त या हाँ 2 वक्त छूट जा रहा है, तो क्या रोज़ा सही छूट है रहा कुछ? है, छूट रहा है, तो वो रीजन नहीं है अनटिल अनलेस, या तो वो ट्रैवलर होना, मुसाफिर होना, या तो मरीज होना, या तो कुछ ऐसा रीजन रहना, बारिश की वजह से, ओके, अपने घर से नहीं निकल सकता, ये ऐसी वजह से, तो उसके लिए ये है कि वो दोनों नमाजों को मिलाए, बीमारी की वजह से या ट्रैवलिंग की वजह से। लेकिन नहीं छोड़ता मतलब क्या, नहीं छोड़ता मतलब ये है कि भाई मेरा बिजनेस है, मेरा खाना है, मेरा ऑफिस है, मुझे घर का काम है, और ये सारी चीजें रीजन नहीं है, वैलिड नहीं है, इनवैलिड है, तो वो गुनहगार है। उसको तौबा करके फौरन पंक्चुअल बनना है नमाज का, अलोंग विद दैट उसको रोजा भी रखना है। जी बारकअल्लाह। टॉपिक के मुताबिक एक सवाल है। बीवी के मुंह से बदबू आ रही है, इसकी वजह से शोहर गुस्सा होकर बीवी को मारता है, तो इसका सुलह कैसे करें? क्या शौहर के मुंह से बदबू नहीं आती क्या? जनरली बदबू आना एक कॉमन चीज है, हर इंसान, अगर वो इंसान है तो, ओके, हम सब इंसान हैं, सुबह में उठते हैं तो हम सब ब्रश करते हैं, मिसवाक करते हैं, सिवाक करते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर व बेशतर नमाज से पहले, कुरान पढ़ने से पहले, वुजू से पहले, वुजू के बाद सिवाक करते थे, स्पेशली अपने बीवियों के पास जब जाते, बिफोर एंटरिंग द होम, बिफोर मीटिंग द वाइफ्स, ही यूज टू डू द सिवाक, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत आयशा फरमाती। ओके, तो जनरली वो मेरे
मैरिड हो या अनमैरिड हो, अपने मुंह को साफ रखे, किसी से बात करना है, खुद से ही अगर एक क्लीनिनेस और हाइजीन अगर रहना है तो उसको अपने माउथ का ख्याल रखना है। अगर हस्बैंड वाइफ अगर हैं तो वैसे भी उनको ब्रश करना है, क्लीन रखना है, और नॉर्मली जो बदबू आती है खाने के बाद, कुछ स्पाइसी खाया या सो के उठने के बाद, उसको क्लीन अप करना है, वन थिंग। सेकेंड थिंग ये है कि भाई ये सब क्लीन करने के बावजूद भी हस्बैंड एंड या वाइफ दोनों में से कोई भी हो सकता है, उसके मुंह में बदबू आती है, तो उसको रीजन देखना है, कुछ मेडिकल रीजन हो सकता है, कुछ कुछ उसके स्टमक में, उसके डाइजेशन के सिस्टम के अंदर कुछ प्रॉब्लम है, या गैस्ट्रिक है, यानी कि डाइजेशन का जो प्रोसेस है वो बराबर नहीं है, ओके, या दांतों की, जब दांतों के अंदर कैविटी और गंदगी इतनी होती है कि वो ब्रश से क्लीन नहीं होता कभी कभार, या दांतों के बीच में गोश्त का फंस जाता है, यार ये सब सबको होते हैं यार ये सब। इसके लिए अगर बीवी को अगर मार रहा है तो बीवी को भी इजाजत होना चाहिए कि वो तुमको मारे, कि तुम भी गलती करते हो ना फिर। हाँ, ये कोई रीजन नहीं, अगर तुमको, अगर ऐसा मर्द जो बीवी को मारना ये सल्यूशन समझता है तो यार ये जुल्म कर रहा है अपनी बीवी पर, ये गुनाह है, ये इट इज अ सिन। वो बीवी जिसको तू प्यार करना चाहता है, जिसके साथ तू इंटीमेटिक होना चाहता है, बट वो बदबू बैड स्मेल की वजह से दूर हो रहा है, यार उसी बीवी को ट्रीटमेंट करा ले, प्रॉब्लम सॉल्व। उससे तुझको अपनी डिजायर पूरी करना है, लेकिन उसके लिए कुछ इन्वेस्टमेंट नहीं करना है, डॉक्टर के पास लेके नहीं जाना है। हाँ, तो ये एक जिहालत है। औरत को भी चाहिए कि वो अपने आप को इससे अवॉइड करे, शौहर से बात करे, रीजन बताए। अगर वो उसकी गंदगी और उसकी जो है ना मेस्सीनेस, औरत इतनी जो है अनहाइजेनिक है, तो वो भी अल्लाह से डरे, औरत भी डरे, अपने आप को हाइजीन रखे, और नेचुरल या किसी जो है डिसीज की वजह से अगर है तो वो रश करे, वो जल्दी करे अपने इलाज करने में, लेकिन मारने का हुक्म नहीं, मारने का हुक्म नहीं, मारना नहीं चाहिए, मार हो ही नहीं सकता। जिससे तुम प्यार और मोहब्बत चाहते हो, जिससे तुम प्लेजर चाहते हो, जिससे तुम एक सुकून चाहते हो, उसको मार के पूरा करोगे, फिर किस मुंह से, किस आंख से उसको देखोगे? जिस हाथ से तुमने मारा है उसी हाथ से उसको पकड़ोगे? हाँ, ये सारी चीजें गुनाह है, ये ह्यूमैनिटी नहीं है, इंसानियत नहीं है। इनको अपने इमोशंस पर कंट्रोल करना चाहिए। लोग समझते हैं कि यहाँ पर अपने इमोशंस में जो मर्जी आया वो करते हैं, जो कि गुनाह है, बहुत बड़ा गुनाह है, ये सही नहीं है। जी, नेक्स्ट। बारक अल्लाह फीक। नेक्स्ट सवाल यह है कि शेख, रोजे की हालत में क्या कुल्ली कर सकते हैं? यानी अलख में दर्द हो रहा है या इन्फेक्शन है तो कुल्ली कर सकते हैं क्या? माउथ गार्गलिंग कर सकते हैं क्या? कर सकते हैं, कर सकते हैं। जब तक हलक के नीचे न जाए कोई भी लिक्विड, वेदर इट इज वाटर, वेदर इट इज टाइप ऑफ मेडिसिन या मिक्स्ड मेडिसिन, जो भी हो, हलक के नीचे न जाए तो वो कर सकते हैं। इवन ब्रश भी कर सकते हैं आप, हालत है, मिसवाक करते हैं, मिसवाक में भी एक तरह का लिक्विड होता है, मिसवाक में भी एक लिक्विड आता है, निकलता है, एक टेस्ट है उसका, ऐसे ब्रश है, सुबह में करते हैं लोग। जब ब्रश कर सकते हैं तो अपने ट्रीटमेंट के लिए, अपने इन्फेक्शन के लिए, थ्रोट थ्रोट इन्फेक्शन के लिए, ये करना जायज़ है, कुल्ली करना जायज़, मदमादा करना जायज़। दूसरा लेकिन सवाल यह है एहतियात कि करिए कि वो हलक के नीचे चले ना, पानी हलक के नीचे ना जाए। ठीक है शेख, दूसरा सवाल यह है कि एक भाई का सवाल है कि फर्ज सलाह पढ़ रहे थे और 2 या 3 रकात छूट गई थी, तो जमा के बाद उठ के पढ़ रहे थे, सुतरा था सामने, बट सामने से एक औरत का गुजारा हो गया, तो क्या वो सलाह वैलिड है या फिर वो बातिल हो गया? नहीं, औरत के गुजरने से आपकी नमाज नहीं टूटती, औरत के बैठने से, औरत के गुजरने से नहीं टूटती। हाँ, अगर वो जानबूझ के कोई औरत गुजरी है नमाज, सुतरे का डिस्टेंस के अंदर, एक आदमी नमाज के लिए ठहरा है इस जगह पर,
तो उसका डिस्टेंस उतना ही है सुतरे का जहां तक वो सजदा करता है, पेशा नहीं। ऐसा नहीं कि 4-5 मीटर तक भी कोई नहीं गुजर सकता, ऐसा नहीं है। एक हार्डली 1 मीटर या 1.5 मीटर या 2 मीटर्स लगा लो जितना वो सजदा करते, कितना लंबा अगर आदमी भी क्यों ना हो, तो उसके बाहर से अगर गुजर सकती है, इवन उसके अंदर भी अगर जानबूझ के अगर गुजर रही तो उसका गुनाह है। अगर ये मुमकिन हो तो उसको अवॉइड करे। ओके, उसकी दलील ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात में उठ के तहज्जुद पढ़ते थे, हजरत आयशा वहीं पे सो के रहते थे, बीवी थी लेकिन औरत थे ना, बीवी थी औरत। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सजदे में जाते थे तो उनके पैरों को थोड़ा सा अलग करते, दूर करते, हटाते, सरकाते। इससे मालूम होता है कि इस तरीके से रोज जो है ये मुबतिलात या नल्ले फर्ज ऑफ द सलाह में औरत को गुजरना नहीं है। शेख, ये हमारे मौजू के मुतालिक हैं। शेख, यहाँ पे सवाल किया जा रहा है कि ओरल सेक्स के बारे में, या फिर ये खुसूसी रमदान के ताल्लुक से नहीं है, जनरली भी सवाल किया जा रहा है कि क्या ये कर सकते हैं। ओरल सेक्स मकरूह है, एनकरेजेबल है, और ये अच्छा नहीं माना गया है शरीयत में, इसको अच्छा नहीं माना गया है। और कुछ उलमाए किराम ने अल्लज़ीना युहाफिज़ून अला फुरूजिहिम, ये जो आयत है कि वो लोग जो अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते हैं, इस आयत के एक्सप्लेनेशन में लाए हैं कि प्रॉपर तरीके से शर्मगाहों को यूज करते हैं जहां पे यूज करना है। हुन्ना लिबासुल्लकुम अंतुम लिबासुल्लहुन्ना। ओके, हर्थुल्लकुम अन्ना शेतुम, जिस चाहे जिस तरीके से चाहे तुम इंटरकोर्स करो, जैसे भी आओ, आगे से आओ, पीछे से आओ, कैसे भी आओ, लेकिन ओरल सेक्स मुंह में शर्मगाह का पकड़ना, चूसना या सक करना, ये नॉट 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 एनकरेजेबल है, इससे बचना चाहिए, शरीयत इसको पसंद नहीं करता, एक बात। और दूसरी बात यह है कि इसके नुकसान बहुत हैं, कैंसर से लेकर दूसरी बीमारियां, इन्फेक्शन से लेकर या वीकनेस से लेकर, उसके ऐसे बीमारियां बहुत हैं जो साइंटिफिकली प्रूव हैं। तीसरा यह है कि मर्द या औरत का इसके लिए एडिक्ट होने के चांसेस हैं, बाद में वो औरत के विजेना से इंटरकोर्स नहीं करेगा, डिस्चार्ज नहीं कराएगा, औरत मर्द के पेनिस से इंटरकोर्स नहीं कराएगी, ये हो रहे हैं आजकल, ये सब ऐसे इंसिडेंट हैं आज के जमाने में हो रहे हैं, आज के जमाने में ये बताया जा रहा है। और हालत रोजा में ये हमने सुना कि भाई कोई चीज हलक के नीचे नहीं लेना चाहिए, हलक के ऊपर वाले इसमें भी ओरल सेक्स वैसे भी नहीं करना है, रोजे की हालत में हमको ज्यादा से ज्यादा कुरान, उसकी तिलावत, जिक्र अस्कार, अदिया, अल्लाह से दुआ और मुनाजात करना है, तो ओरल सेक्स तो बहुत दूर की बात है, उससे बहुत ही दूर है। बारकअल्लाह फीक। ठीक है, दूसरा सवाल है, शायद ये टॉपिक पे कवर हो गया बट फिर भी किया गया है, कि जो हलाल इंटिमेसी रोजे की हालत में वो क्या है करके पूछ रहे हैं। हलाल इंटीमेसी सक कर सकते हैं, क्या बोलते हैं, सकिंग लिकिंग जायज है, ईच अदर, हस्बैंड वाइफ अपने आप को हगिंग, ओके, टचिंग विदाउट क्लोथ, विद क्लोथ, आपस में क्लोज होना, सब जायज है। दो कंडीशन है, इंटरकोर्स नहीं करना और मास्टरबेशन नहीं करना, एक। नंबर दो ये है कि भाई अगर किस कर रहे हैं आप, लिक कर रहे हैं, तो सामने वाले का कोई लिक्विड लिक्विड उनका थूक या उनका पसीना एक दूसरे का, वो नीचे हलक के नीचे नहीं जाना, उसको बाहर कर दे। और ये विद द कंडीशन के वही आदमी ये लिकिंग, सकिंग, हगिंग या फोर प्ले कर सकता है जिसको अपने डिजायर्स पर, अपने सेक्सुअल इंटीमेसी के डिजायर्स पर कंट्रोल करने की ताकत, पॉसिबिलिटी हो, कंट्रोल कर सकता हो। अगर कंट्रोल नहीं कर सकता फिर फ्लो ही हो जाएगा, डिस्चार्ज हो जाएगा उसको, तो उस आदमी के लिए ये जायज नहीं है, इवन फोर प्ले और इंटीमेटिकली आपस में क्लोज होना भी जायज नहीं, उस आदमी के लिए हराम है, उस आदमी के लिए जिसको मालूम है कि मैं कंट्रोल नहीं कर सकता,
उस आदमी के लिए जायज ही नहीं। खैर चले। बारक अल्लाह फीक। शेख ये सवाल है कि अगर रोजे के हालत में कंट्रोल किए बगैर अगर जिमा हो गया तो उसका कफारा क्या है, ऐसे तो पूछ रहे हैं, या शायद आपने बता दिया फिर भी पूछ रहे हैं सवाल। कफारा, एक तो उसको तौबा करना है क्योंकि उसने गुनाह कबीरा किया है, बहुत बड़ा गुनाह किया है, अल्लाह के एक हुक्म को तोड़ा है और उसको लाइट लिया है, ग्रांटेड लिया है, तौबा करना है सच्चे दिल से वर्बल्ली। दूसरा यह कि उसको वो रोजा टूट गया, उसको डिस्कार्ड करके उसका कजा करना पड़ेगा रोजे के बाद, रमजान के बाद। तीसरा ये कि उसको एक्सपिएशन देना है, उसको कफारा देना है एज ए पनिशमेंट, एज ए जो पेनल्टी उसके लिए, तीन में से एक चीज करना है और वो सीक्वेंस जाएगा। किसी स्लेव को आजाद करना है, किसी स्लेव को आजाद करना है, या स्लेव, अगर आज के जमाने में इसे स्लेवरी नहीं है, गुलाम पाए नहीं जाते आज के जमाने में, तो हमारे लिए ये अप्लीकेबल नहीं। दूसरा ये है ऑप्शन उसके लिए, ही और शी विल फास्ट फॉर 2 मंथ कंटिन्यूली विदाउट गैपिंग। अगर इसकी अगर ताकत नहीं रखता फिजिकली, तो उसको 60 नीडी पर्सन्स को, फुकरा को, उसको उसको खाना खिलाना है, 60 लोगों को खाना खिलाना है एक टाइम का, यह है उसका कफारा। बारक अल्लाह फीक। है सर, नेक्स्ट ये है कि सर उन्हें फर्क नहीं करना मालूम है कि यानी मदी मदी में कब निकलता है, उसको फर्क करना नहीं पता है, तो किस करते वक्त अगर निकल गया तो क्या रोजा सही है या फिर बातिल हो गया? मैंने जैसे बताया, अगर कोई फोर प्ले किया, फोर प्ले करते करते अगर मनी निकल गया और वो कंट्रोल कर सकता था, वो उसको अवॉइड नहीं किया, तो उसका रोजा टूट गया। क्योंकि मनी और मजी में बहुत बड़ा फर्क है भाई। मजी जो है एक कतरा होता है, एक या एक डॉट होता है, और वो फील नहीं होता, निकलने में मालूम नहीं पड़ता, क्लाइमैक्स नहीं आता, उसके अंदर टेस्ट नहीं आता, उसके अंदर प्लेजर नहीं मिलता। ओके, वो खुद ब खुद निकल जाता है, कपड़े को लग जाता है, कपड़े को भी साफ करना है और वजू कर लेना है। लेकिन मनी ये आपको सिग्नल देते हैं और वो एक सारे बदन के अंदर एक जो है डिस्चार्ज होने में चेंजेस आ जाते हैं, हार्मोनल चेंजेस आ जाते हैं, क्लाइमैक्स होता है, ऑर्गेजम होता है। तो ये फर्क तो मैं समझता हूँ कि हो ही जाता है, ये पॉसिबल ही नहीं है किसी को कि मजी और मनी में इस्लामिकली वो फर्क ना कर पाए, क्योंकि उसको इल्म नहीं था क्या मजी किस, यानी वर्ड ऑफ मजी और मनी को वो नहीं सुनाता होगा, उसके लिए नया रहेगा। बट प्रैक्टिकली और फिजिकली उसका इम्पैक्ट जो है वो क्लियर कट है, इजीली आप लोग डिस्टिंक्शन कर सकते हो, फर्क कर सकते हो उसके। बारक अल्लाह फीक। एक और सवाल है कि शोहर बीवी से जिमा करना चाहते हैं बट बीवी उसे इजाज़त नहीं देती है, कई महीना गुजर जाता है वो इजाज़त नहीं देती है और शोहर आके फोर्स भी नहीं करना चाह रहे हैं, तो इस सूरत में क्या उसके लिए मास्टरबेशन जायज़ है? अपने बीवी के साथ मास्टरबेशन कर ले, अपने बीवी के साथ, रोजे की हालत में नहीं है, बाकी हालत में या रमजान की रात में या जनरल डेज में बीवी के साथ इंटीमिटी कर ले, उसके हाथ से, अपने हाथ से, या उसके बदन के किसी भी पार्ट से वो इंटीमिटी कर ले, एक्सटेंड में जाकर डिस्चार्ज कर सकता है, नंबर वन। नंबर टू ये है कि वाई शी इज नॉट रेडी टू एंटर कोर्स, वाई, व्हाट इज द रीजन। ये बहुत बड़ा टॉपिक है, मेरे बहुत सारे लेक्चर से मैंने इसको कवर किया है। यहाँ पे बहुत सारे इमोशंस होते हैं, बहुत सारे होते हैं, हालात घर के बराबर नहीं रहते, जो एरिया वाइज वो एक वो जो प्राइवेसी नहीं मिलती, या उसको कुछ दर्द होता है उसके वेजेना में, ये मेडिकल कुछ रीजंस होते हैं। ओके, या ये होता है कि उनके आपस में इमोशंस अच्छे नहीं है, गुस्से की हालत में है, मारता है, खर्चा नहीं देता, बच्चों को मारता है,
या पी के आता है, तो वो बोलती है कि यार मैं इसी के, मैं सिर्फ इंटर कोर्स करने के लिए हूँ, तो मैंने नहीं करने देती। ये सब रीजन को फाइंड आउट करना है और उसको सोल्यूशन करना है। तो मैं नहीं समझता कि कोई भी बीवी विदाउट रीजन इंटर कोर्स करने से रोकने वाली नहीं होती। अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे बहुत सारी बहनों को कि दूसरों की बीवियों के बारे में हमने काउंसलिंग के दरमियान हमको मालूम पड़ा है कि इवन शी इज नॉट रेडी मेंटली एंड फिजिकली फॉर द इंटर कोर्स, बट फॉर द सेक ऑफ हिज हस्बैंड, हर हस्बैंड, टू मेक हिम क्या बोलते हैं कि हैप्पी, शी गिव्स हर बॉडी। ओके, वो मेंटली फिजिकली बहुत सारे रीजन, या वो बीमार थी, या मेंटली ये नहीं थी, या एटमोसफियर बराबर नहीं था, लेकिन शौहर को मैं अवॉइड नहीं कर सकती ना। अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी औरतें पाई जाती हैं। अगर कोई औरत अगर नहीं, अगर इजाजत दे रही है अपने इंटरकोर्स करने की, तो उसका रीजन देखे, रीजन देखे। खुद नहीं कर सकते तो किसी कंसल्टेंट के पास जाए, किसी, दोनों मिल के जाए, लेडी काउंसलर से बात कराए करें, जो इस्लामिकली भी नॉलेज रखती हो या साइकोलॉजिकली भी नॉलेज रखती हो, उनसे बात करें, विद इन वन सिटिंग ये सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं। जो भाई ने सवाल किया वो मजीद बता रहे हैं कि उसकी वजह है कि वो दूध पिलाने वाली औरत है। ये तो रीजन नहीं हुआ ना। दूध पिलाने मानती मतलब वो ब्रेस्ट फीडर है, अभी प्रेग्नेंट होके आई है, तो इट मे बी उसको, अच्छा, यहाँ पर एक चांस है। ओके, उसको डर है कि वो प्रेग्नेंट हो जाएगी, मे बी। मैं खुद अब रीजन निकाल रहा हूँ। ये तो मैं इससे पहले बहुत सारे रीजन बताया औरत इंटर कोर्स करने के लिए क्यों नहीं देती। एक रीजन ये है कि उसको डर है कि वो अंदर डिस्चार्ज करेगा, फ्लो करेगा वेजिना के अंदर, और वो शी विल गेट अगेन विदाउट एनी गुड गैपिंग, और वो रेडी नहीं थी, अभी छोटा बच्चा है, इसको दूध पिला रही है, फिर प्रेग्नेंट हो जाएगी। तो वो रीजन है, एक बड़ा रीजन जो लीडिंग रीजन है और एक जायज रीजन है, और उसका सोल्यूशन है। मेरा एक क्लास था कि भाई बर्थ कंट्रोलिंग के ऊपर, उसमें मैंने इस पर डिटेल बात किया है। तो उससे पहले वो औरत से वो फोबिया है ना, डर है, उसका जायज डर है। मर्द अपनी मेंटालिटी के हिसाब से ना सोचे, औरत की मेंटालिटी को, अगर ये रीजन है, मे भी बहुत सारे रीजन हो सकते हैं, मैंने एक बहुत मेन रीजन को बयान किया। उसको आप सेफ गार्ड दे, मर्द मर्द कॉन्डम का यूज करे, एक चीज। दूसरा है कि मर्द इजैकुलेशन और इंटरकोर्स के बाद जब डिस्चार्ज होने के टाइम में अपने पेनिस को एनस से बाहर बाहर निकाल ले, औरत की शर्मगाह से फौरन बाहर कर उसको, जिसको अरबी के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहदीस के अंदर इसको आज़ल बोला, आज़ल यानी कि डिस्चार्ज के मौके पर औरत के शर्मगाह में फ्लो होने न दे, अपने लिक्विड को, अपने अपने जो है स्पर्म को जाने न दे बाहर, आउट ऑफ द प्राइवेट पार्ट, उसको जो है ये कर ले, तो वो प्रेग्नेंट होने का चांस है, शी कैन टेक गैप। जब उसको डर से वो फ्री होती है ना, क्योंकि उसको डर है, जब उसको मर्द, जब इजैकुलेशन और ऑर्गेजम के टाइम में जब मर्द आता है, तो वो कंट्रोल नहीं कर सकता, बहुत मुश्किल है कंट्रोल करना, तो औरत को ही सहना पड़ता है जुल्म, औरत ही को सब कुछ बर्दाश्त करना पड़ता है। शी शुड टेक पिल्स विच कैन डिस्ट्रॉय हर होल सिस्टम, के क्या बोलते हैं वो, पिल्स खाने से उसका, उसको बहुत सारी बड़े बड़े बीमारियां आ सकती हैं, उसका मेंस्ट्रुएशन का साइकिल चेंज हो सकता है, खराब हो सकता है। जनरली औरतों की तबीयतें खराब होने का रीजन यही है कि वो लोग आई पिल्स लेते हैं, जो जो प्रोटेक्शन के लिए पिल्स लेते हैं अपने इसको ये करने के लिए, जबकि वो नहीं लेना चाहिए, उसके साइड इफेक्ट्स बहुत हैं औरत पर। ओके, बारक अल्लाह फीक। शेख, ये एक और सवाल है कि वो आके रोज़ा नहीं रख रही है क्योंकि वो दूध पिला रही है, वो कज़ा करना चाह रही है कि, बट इसी दौरान वो फिर से हामिला हो गई, अभी उसके ऊपर कज़ा दुगना हो गया, तो इस सूरत पे वो क्या करें? जब ये देखिए, एक होता है कि भाई दो मसले हैं यहाँ पर, एक ब्रेस्ट फीडिंग और प्रेगनेंसी, प्रेग्नेंट औरत के लिए रोजे कजा करना है या उसके लिए माफ है, एक मैटर है। ओके, इसमें उलमा के बीच में दो स्ट्रांग ओपिनियन है।
कि ब्रेस्ट फीडर जो वुमेन है और प्रेग्नेंट जो वुमेन है उसके लिए कुछ उलमा इकराम बोलते हैं कि उसके लिए कजा करना है, उसके लिए रोजे छोड़ सकती हो, माफ है उसके लिए रमजान के रोजे, लेकिन बाद में कजा करना है, कफारा नहीं। कफारे का कौल बहुत कौल वीक कौल है, कफारा भी देना है बोलते। और एक बहुत स्ट्रॉन्ग कौल है जो हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु, वअला अल्लज़ीन युतीकूनहु फिद्यतुन तआमु मिस्कीन, इस आयत, जो लोग ताकत नहीं रखते वो लोग फिदिया देंगे एक मिस्किन के बराबर। इस आयत में हुबला और मुर्दिया यानी प्रेग्नेंट और फीडर, ब्रेस्ट फीडर वुमन को भी लाते हैं इब्ने अब्बास। स्ट्रॉन्ग ओपिनियन होने से मैं बोल रहा हूँ, वरना मैं जनरली अकवाल नहीं पेश करता क्योंकि लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, बट ये ऐसा डिस्प्यूट है उलमा का जो बहुत स्ट्रांग है। अगर दो कौल में से, दो ओपिनियन में से औरत कौन सा भी ले सकती है, क्योंकि दो में से दोनों के लिए भी दलील है। ये तो कॉमन औरत की बात कर रहा हूँ मैं, बट एक औरत ऐसी है जो ब्रेस्ट फीडिंग भी कर रही है और नेक्स्ट रमजान के, एक रमजान चला भी गया वो रोजा नहीं रख सकी, दूसरा रमजान आया तो और एक मरतबा प्रेग्नेंट हुई फिर वो रोजा नहीं रख सकी, दो दो तीन साल के रोजे उस पर बाकी होने के चांसेस हैं, है ना। उसमें मैटर और भी इजी है कि उसके ऊपर रोजा ही नहीं है, उसके लिए सिर्फ क्या देना है, फिदिया देना है बस। फिदिया मतलब हर रोजे के बदले एक मिस्किन को खाना खिलाना। जो रिपीटेडली प्रेग्नेंट और ब्रेस्ट फीडिंग का जो जिसको आता है, ओके ऐसा नहीं होना चाहिए, एक हेल्दी गैप करना मोस्ट रिकमेंडेबल है। अगर हो गया तो शी कैन लीव द रोजा एंड फास्टिंग फॉर अंटिल अनलेस शी विल बी फ्री फ्रॉम ऑल द स्टफ्स, ये जो जिम्मेदारियां हैं प्रेगनेंसी के और ब्रेस्ट फीडिंग के, और रिपीटेड दो तीन साल भी वो प्रेगनेंसी फिर जो है ना ब्रेस्ट फीडिंग और अगेन प्रेगनेंसी, दो तीन साल अगर तकरार अगर हो रहा है तो उलमा का मेजर मैक्सिमम उलमा का इकराम का तकरीबन फतवा ये है कि उस औरत के लिए दो तीन साल के रोजे रखना उसके लिए जरूरी नहीं है, वो सिर्फ फिदिया दे देगी इंशाल्लाह। बारक अल्लाह। ठीक है शेख, एक भाई का सवाल ये है कि अभी आपके जो तकरीर सुन के वो एक पॉइंट उन्होंने डिराइव किया कि प्रेगनेंसी के बाद गैपिंग देना बेहतर है करके, तो वो पूछ रहे हैं कि इसका यानी साइंटिफिकली इसकी क्या बेनिफिट्स हैं और शरीयतन ये किस हद तक जायज़ है करके उनका सवाल। देखो ये शरीयत में प्रेग्नेंट होना वाजिब नहीं है ना, फर्स्ट ऑफ ऑल सवाल आप उस चीज पे उठाइए जो वाजिब है। प्रेग्नेंट होना एक मुबाह है। हाँ अगर कोई इंसान, ये औरत ही की बात नहीं, मर्द प्रेगनेंसी को इसलिए नहीं जा रही है या बच्चे इसलिए पैदा नहीं कर रहे हैं, मिन खशियत इमलाक, खशियत इमलाक, वला तक्तुलु औलादकुम खशियत इमलाक, फकीरी और खाने पीना नहीं मिलेगा, कौन कमा के पालेगा, इस डर से अगर तुम लोग बच्चों को अगर अबॉर्शन कर रहे हो या तुम प्रेगनेंसी से पीछे हट रहे हो, अल्लाह बोलता है कि ये जायज नहीं है, ये अल्लाह के ईमान के खिलाफ है, तुम्हारे ईमान की कमी है। इस रीजन की वजह से अगर कोई आदमी प्रेगनेंसी को ये कंसीव नहीं करता या डिले करता है या उससे भागता है, इट इज अ सिन, ही नीड टू लर्न, ही नीड टू और शी नीड टू इम्प्रूव हर ईमान। अल्लाह ने फरमाया कि ला तक्तुलू, किल मत करो, क्योंकि बहुत सारे लोग एबॉर्शन करते थे ना, और जो अभी इंडर जो किलिंग हो रहा है कि भाई आप प्रेग्नेंट ही नहीं होना, क्यों, पालने नहीं होता, ब्यूटी खराब हो जाती, ये एक चीज को आप अलग कर दो। दूसरा ये है कि भाई नहीं, बच्चे हैं, बच्चे हुए भी हैं और बच्चे होंगे भी, बट गैप ले रहे हैं तो ये जायज है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो इट इज मुबाह, मुबाह इट इज परमिसेबल फॉर यू, तो देन देर इज नो क्वेश्चन दैट के भाई वेर इज दलील, देर इज इट दलील इट सेल्फ ए दलील दैट के इट इज अ हलाल, इट इज अ परमिसेबल फॉर दैट, यू कैन टेक द गैप अंटिल अनलेस आप कोई इमलाक का जो ईमान से जो ईमान को जो नलीफाई करने वाला या वीक करने वाला जो इमलाक,
उस वो रीजन ना हो, या तुम लोग एबॉर्शन नहीं करते हो, एबॉर्शन के अलावा अगर जायज तरीके से अगर तुम गैपिंग करते हो तो इन अरादा फिसालन अंतरादिम मिनहुमा, अल्लाह फरमाता है कि अगर हस्बैंड वाइफ बच्चे को दूध छुड़ाना, बच्चा भी दूध पी रहा है, किसी बच्चे माँ का बच्चा दूध छुड़ाना, तो औरत को अपने शौहर की इजाजत लेना जरूरी है। 2 साल तक दूध पिलाना है ना पैदाइश के बाद, 2 साल से पहले अगर दूध पिलाने को अगर स्टॉप करना चाहती है तो हस्बैंड वाइफ दोनों आपस में क्या करना, एग्री हो जाना इसके लिए। ओनली औरत विदाउट नॉलेज ऑफ या जो है हस्बैंड के परमिशन के बगैर जो है दूध ब्रेस्ट फीडिंग को स्टॉप नहीं कर सकती, क्योंकि स्टॉप कर सकती है अगर म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ अपने हेल्थ के लिए, वो स्टॉप भी कर सकती है। इसका मतलब यही हुआ ना। तो ऐसे ही कंसीविंग या बच्चे को जन्ने का जो गैप, अगर आपके लिए बच्चे ज्यादा करने का अगर माशाल्लाह हिरस है, जज्बा है, यू कैरी ऑन, जाओ आगे जाओ करेंगे, तो मैं गुनाह की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं परमिशेबल की बात कर रहा हूँ, परमिट है आपको, आप यू कैन टेक द गैप। ओके, साइंटिफिकली तो यू कैन गो थ्रू द रिसर्च। ओके, मैनी रिसर्च आते हैं कि और शरीयत में फुकहा इकराम के बहुत सारे ऐसे अकवाल मिलते हैं कि 2 साल यानी कि एक बच्चे को पूरा उन्हें दूध पिला सके। हमलुहु फिसालुहु 30 शहरा, अल्लाह फरमाता है कुरान के अंदर, उसका प्रेगनेंटी का प्रेगनेंस का प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग का पूरा जो है मुकम्मल पीरियड कितना होता है, 30 शहरा, अल्लाह कुरान की आयत है, 30 शहरा यानी 30 मंथ्स है। 30 मंथ में 6 मंथ ऑफ ऑफ प्रेगनेंट का जो मिनिमम जो प्रेगनेंसी जो होती है। ओके, मिनिमम प्रेगनेंसी 6 मंथ की, और बाकी जो 24 जो मंथ्स हैं वो क्या है, ब्रेस्ट फीडिंग के। तो ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक टाइम बता दिया, रिकमेंड किया, हमलुहु व फिसालुहु, प्रेगनेंसी और क्या बोलते हैं कि दूध पिलाने का या दूध दूध का लास्ट का जो ऑप्शन है 2 साल का, वो 30 30 मंथ का है। तो इससे उलमा इकराम बोलते हैं कि ये इस बात का इसमें सिग्नल है इस आयत में कि 30 मंथ एक बच्चे के और दो बच्चे के बीच में गैप होना रिकमेंडेबल है। व्हाट रिकमेंडेबल, और कितना भी तुम 10 बच्चे भी करना चाहो, अभी अगर आपकी शादी अगर 20 साल में अगर किसी लड़की की शादी हुई, शी कैन कंसीव टिल 40, इवन आफ्टर 40 आल्सो शी कैन कंसीव, तो 10 बच्चे आपको ऐसे हो जाएंगे इंशाल्लाह। 2 साल 2 साल का मतलब ये नहीं कि बच्चे नहीं होंगे, और आपके अंदर जज्बा है, हिरस है, पैसा है, और हालात अच्छे हैं, और माशाल्लाह हेल्थ भी आपको सपोर्ट कर रहे हैं, हस्बैंड एंड वाइफ दोनों आपस में म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग में एग्रीड है, आप हर साल बच्चे करो, कोई बात, आई थिंक क्लियर। बारक अल्लाह फीक। ठीक ठीक इंशाल्लाह ये लास्ट सवाल लेके ख़त्म कर लेंगे इंशाल्लाह। बहन का सवाल है कि लैलतुल कद्र में यानी उसे क़याम करना उस पर वाजिब है या फिर शोहर की इताअत करना वाजिब है जब शोहर आके उन्हें जिमा के लिए बुला रहे हैं। हाँ, ये भी बात, ये भी बात, वफी बुद्ध अहदीकुम सदका, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अपने बीवी के वेजेना में इंटरकोर्स करना भी सदका है, अप्लाई ऑन लेडी आल्सो। ओके, औरत भी मांग सकती है, क्यों मर्द ही मांगना है, मर्द ही डिमांड करना है, औरत क्या शी कैन आस्क फॉर इंटरकोर्स, वो भी अजर है, वो भी सदका है, अल्लाह के नबी ने फरमाया। ओके, तो ऐसा नहीं कि सारी रात उसी में मुब्तिला रहे, टाइम दे, सोए भी, सजदे में टाइम, नमाज में, सजदे में, जिक्र में, अस्कार में, अगर अगर टाइम उसके लिए, एटमॉस्फेयर अगर उसके लिए सूटेबल है, इंटरकोर्स भी कर ले, लाबास आदमी को मजीद वो एक्टिव कर देता है ना, इंटरकोर्स करने से आदमी एक्टिव हो जाता है, तो ही कैन यानी कि बेटरली ही कैन फोकस ऑन इबादत, इवन शी नॉट ओनली ही।
ये सारी जब बातें होती है ना, मर्द या जनरली जो बातें सिर्फ मर्द को फोकस करके होती हैं, औरतें यार मतलब औरतें एज ए एक क्या बोलते हैं कि एक मटेरियल शी विल बी यूज्ड, नो ये सारे मैटर में जैसे आज हम डिस्कशन कर रहे हैं, अखलाक, अदब, एहतराम, शरई नुसूस और एक अच्छे मैनर्स के साथ डिस्कशन होना चाहिए, वरना लोग ये डिस्कशन और ये इंफॉर्मेशन गलत तरीके से लेते हैं, ले रहे हैं क्योंकि सही सोर्स नहीं मिल रहा है। अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन जो भी बातें हमने कही है वो अल्लाह की तरफ से है जो सही है, जो अगर गलत है तो अल्लाह मुझे उस पर माफ़ी की तौफीक दे, और वो शैतान की तरफ से है। और इस रमज़ान के इस मुबारक दिनों में जो हम लोग बैठे हैं दीन की बातें सीख रहे हैं और ख़ास करके रोज़े के मुतालिक जो बातें सीख रहे हैं, अल्लाह अपनी रज़ा के लिए उसको बनाए, हमको रियाकारी से बचाए, हमें मज़ीद इल्म हासिल करके दूसरों को इल्म पहुँचाने वाला बनाए। आमीन व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आमीन आमीन, बारक अल्लाह फीक शेख। सवाल बहुत आ रहे हैं बट वक्त की तंगी की वजह से हम पूरा सवाल नहीं ले रहे हैं, तो तमाम सामियात और सामीन का माजरत खा हैं कि तमाम ये नहीं कर सकते हैं, बट इंशाल्लाह हम कोशिश करते हैं कि इंशाल्लाह फ्यूचर में ऐसे और सेशंस रखें ऑनलाइन और फिजिकल। आप लोगों की इतला के लिए 2 हफ्ते पहले हमने शेख को यहाँ पे चेन्नई में होस्ट किया था, कई धन्यवाद प्रोग्राम किए थे अल्हम्दुलिल्लाह, तो इंशाल्लाह फ्यूचर में भी इसका सिलसिला जारी रहेगा। शेख अगर आपकी इजाज़त हो तो आखिर में एक सवाल ले लेते हैं कि भाई बार बार उसे रिपीट कर रहे हैं जी। लास्ट, तो शेख नज़रें नीचे रखने के कुछ टिप्स बताए करके एक भाई पूछ रहे हैं, लोअरिंग द गेज के ऊपर कुछ टिप्स। नजरें नीचे रखना है तो नजरें यानी नीचे रखना है, टिप्स क्या नहीं होते शेख उसके ऊपर टिप्स पूछ रहे हैं कि उसे कैसे हम कंट्रोल करें, यानी शायद वो ये पूछ रहे हैं कि वो हैं? नजर पे सीख काबू नहीं कर रहे हैं। नजर की हिफाजत करना, ये अल्लाह का हुक्म है, कुल लिल्मुमिनीना अन यगुद्दू मिन अबसारिहिम व यहफजू फुरूजहुम। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान में हुक्म दिया कि अल्लाह मोमिनों को, यानी सहाबा सहाबा फर्स्ट ऑफ ऑल कौन थे ऑडियंस? सहाबा, जिनका ईमान बहुत ही टॉप पर था, उनको बोला जा रहा है कि अय्यगुद्दू मिन अबसारिहिम, अपने निगाहों को, अपने आई कॉन्टैक्ट्स को की हिफाजत करो, औरतों को मत देखो, सोशल मीडिया को मत देखो, गंदी चीजें मत देखो। क्यों? वयहफ़ज़ू फ़ुरूजहुम, उसके बाद बोला जा रहा है कि अगर ये करोगे तो तुम अपनी शर्मगाहों की और अपने प्राइवेट पार्ट की हिफाजत कर पाओगे, अगर नहीं हिफाजत करोगे अपने आंखों की तो आंखों का गलत इस्तेमाल करना आपको जिना की तरफ लीड करेगा। तो आदमी ये सोचे कि भाई मैं क्या कर रहा हूँ और ये मुझे कहाँ तक पहुंचाएगी, है ना? आदमी अगर ये चीज अगर गलत है या इसको पकड़ने से अगर मेरा इसको नहीं पकड़ना है, क्यों नहीं पकड़ना है? अगर पकड़ूंगा तो मेरा हाथ जल जाएगा या मुझे शॉक हो जाएगा, शॉक हो जाएगा तो मेरा हाथ खराब हो जाएगा या शल हो जाएगा या जो भी हो जाएगा, बीमार पड़ेगा, पैसा खर्चा करना पड़ेगा। यानी रिजल्ट क्या है, आउटकम क्या है, जब आपको मालूम पड़ेगा कि भाई इसका आउटकम ये है, फर्स्ट ऑफ आउटकम आप गुनाह में, जिना में और बड़े बड़े चीजों में, बड़े गुनाहों में आप इन्वॉल्व हो सकते हैं, आप बाद में रोक नहीं सकते, अपने आप रोक नहीं सकते आप, आपका टाइम खराब हो जाएगा, आपका वक्त चला जाएगा, थोड़ी देर की लज्जत के लिए, डिजायर को पूरा करने के लिए तुम सारे अपने प्रोडक्टिविटी, अपना टाइम का फोकस और इफेक्टिव यूज आप खत्म कर रहे हैं। तो आदमी अपने आप को प्रोडक्टिव चीजों में लगाए, पहली बात यह है कि अल्लाह से डर करके और उसके अंजाम से डर के, उसके रिजल्ट से डर करके उससे दूर रहे, और अपने आप को एंगेज करें कुछ प्रोडक्टिव चीज़ों में, अच्छी चीज़ों में अपने आप को एंगेज करें, पढ़ने में, लिखने में, घर पे अगर है तो कुछ कामों में, बच्चे अगर हैं तो उनके साथ बातचीत करने में, इवन अगर फोन पे भी अगर कुछ देख रहा है तो इट शुड बी नॉलेज ओरिएंटेड और प्रोडक्टिव होना चाहिए, और वो कुछ उसके अंदर उसको फायदा होना चाहिए, और बहुत सारा ऐसा चीज़।
और ऐसी जगह से दूर रहे जहां पर ऐसी लड़कियां आती हो। आप ऐसे जगह पे जाते क्यों हो अगर फिजिकली देखने की बात हो रही है? मैं तो समझता हूँ कि आजकल फिजिकल देखता नहीं है, क्योंकि सोशल मीडिया इतना लेवल हाई किया है कि नॉर्मल जो पहले जो बोलते थे ना, लाइन मारना लाइन मारना, एक दूसरे को लाइन मारना, आजकल लाइन कोई नहीं मारता, क्योंकि क्योंकि सोशल मीडिया में वो लाइन मारने का जो कॉन्सेप्ट खत्म कर दिया। सुभान, पहले छोटी गुनाह को गुनाह समझा जाता था, आज ये छोटी गुनाह को गुनाह नहीं समझा जा रहा है। गुनाह के लेवल्स अगर समझा जाना है तो बड़े लेवल्स हो गए। देखिए हम कितने एक डार्क एज में हम लोग गुजर रहे हैं। वी शुड नो, वी शुड टेक द प्रिकॉशंस ऑलवेज। प्रिकॉशंस कितना लिए उतना कम, एक बात। तीसरी बात ये है, अगर ये जो भाई जो सवाल कर रहे हैं, अगर वो शादीशुदा नहीं तो पहले शादी कर, क्योंकि शादी करना तुम्हारी हिफाजत, तुम्हारी नजरों की हिफाजत। क्योंकि जब सेक्सुअली तुम्हारे हार्मोन्स जब तुमको तुमको जज्बा दिलाते हैं, तुम्हारे इमोशंस को हरकत देते हैं, एक्शन में लाते हैं, तब तुम इस तरफ तुम्हारा कान, तुम्हारा हाथ, तुम्हारी आंखें उसको प्रैक्टिस में लाते हैं। और उसके लिए जरूरी है कि तुम्हारे पास अगर बीवी है तो तुम अपने डिजायर पूरी करो। और जो भी शादी किया उसको मालूम है, जो आदमी अपने बीवी के साथ इंटरकोर्स करके अपने आप को सेफ गार्ड में रखता है, तो उधर इधर की लड़कियों को देखने की जरूरत ही नहीं पड़ती है उसको, क्योंकि वो तलब ही नहीं है। गॉट इट? वो तलब ही नहीं रहती उसको, क्यों देखेगा? गॉट इट? देखेगा भी तो वो एक जनरल कॉमन नजर होगी, कॉमन एक व्यू होगी, जो कि पहली नजर है बस, जो कि हालात जायज है, अनइंटेंशनली देख लिया बस। इंटेंशनली उसी वक्त देखेगा जब उसके लिए या तो रास्ता नहीं है अपने आप को फुलफिल करने का, या जो है फुलफिल करने का रास्ता है लेकिन वो उसको यूज नहीं कर रहा है। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि तीन लोग ऐसे हैं जिनका हेल्प अल्लाह जरूर करता है, सलासतुन यजीबु अलल्लाह याउनुहु, उसमें से एक आदमी वो है, अन्नाकी हुवल्लज़ी युरीदु अलआफ़ाफ़, ऐसा आदमी जो निकाह करता है, जो शादी करता है, जो मैरिज करता है अपना, उसका ऑब्जेक्टिव, उसका उसका मकसद ये होता है कि वो अपनी नजरों की हिफाजत करे, अपने दामन को गलतियों से बचाए, अपने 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 चेस्टिटी की हिफाजत करे, अपने चेस्टिटी और मॉडेस्टी की हिफाजत करे। अगर ये अगर किसी का इंटेंशन था या है तो शादी विल बी अफेक्टिव, विल बी प्रोडक्टिव, विल बी द शील्ड वन। तीसरी बात यह है कि ये सब करने के बावजूद भी उसके डिजायर्स उसको लीड कर रहे हैं गलत चीजों की तरफ, तो वो रोजा रखे, कम खाए, कम सोए। ओके, खाने की वजह से हार्मोन्स हमारे ज्यादा भड़क जाते हैं, हार्मोन्स पैदा होते हैं, उसको मार दे, अपनी शहवत को मार दे। कंट्रोल करने की सलाहियत रोजे से पैदा होती है। मैं अभी बैठा हूँ, मुझे अगर कोई आईफोन भी देने के लिए बोला या बिरयानी ला के रख दिया, सबसे खूबसूरत कोई चीज़ अगर ला के रख दिया खाने के लिए, बोल दिया टेस्टी चीज़ जो मुझे बहुत पसंद है, मैं नहीं करूँगा। जब ये मुझे रोज़ा मुझे कंट्रोल करना सिखाता है, अल्लाह के नबी ने फरमाया फ़अलैहि बिस्सौम फ़मन लम यस्ततिअ, शादी करे, जिसको अगर जो जवान हो गया अगर शादी नहीं कर सकता फिर भी गुनाह में पड़ने का चांस है, नज़रों की हिफाजत नहीं कर सकता, फ़अलैहि बिस्सौम फ़इन्न लहू विजा, तो वो जो है रोजा रखे वो उसके लिए शील्ड है। और आखिरी बात यह है कि सोशल मीडिया इज क्या बोलते हैं कि लीडिंग रीजन है यहाँ पे, और फ्रेंड सर्कल और एरिया जहाँ पे तुम रहते हो, ये सारी चीजों का अगर अगर हिसाब करेंगे, अगर अगर प्रॉम्प्ट इसको अगर ये करेंगे, तो मैं नहीं समझता क्या है इंसान ये सारी एक क्या बोलते हैं कि फालतू चीजों के अंदर अपने टाइम को नहीं गुजारे। ठीक है, जजाकल्लाहु खैर शेख, बारकल्लाहु फीक। अलहमदुलिल्लाह, बेहतरीन अंदाज में ऐसी पेचीदा मसलों को आज हमने कवर किया शेख। उम्मीद है कि ये जो सिलसिला है और इंशाल्लाह मजीद आगे बढ़ेगा इंशाल्लाह। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपके इल्म में और माल में बरकत अदा करें और मजीद काम लेता रहें। जजाकल्लाह खैर। बहुत सारे फीडबैक्स आ रहे हैं शेख, सेशन बहुत अच्छा था, बहुत मुफीद था, बहुत फ़ायदेमंद था, और ऐसा चाहिए कभी फ्यूचर में। तो इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि ऐसे
سيشنز منعقد كره ان شاء الله. جزاكم الله خير، بارك الله فيك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.